लाहौर के सपोर्टर इस वक्त बड़े सीरियस मूड में। लाहौर के अंदर ये थंबनेल एक मिनट लगो ना, एक मिनट इसकी बात ही नहीं। हैप्पी बर्थडे लाहौर के अंदर अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है PSL8 का फाइनल, लाहौर कलंदर वर्सेस मुल्तान सुल्तान, और आज है असनाद भाई की बर्थडे। हमने सोचा कि चलो एक तीर से दो शिकार कर लेते हैं, और बर्थडे भी मना लेते हैं और फाइनल भी देख लेते हैं। तो सारे दोस्त मिल बैठ के देखेंगे, बर्थडे भी मनाएंगे और मैच भी देखेंगे। तो एंजॉय करते हैं। बात सुनो ना, बड़े तजियाकार सीनियर मोस्ट तशबीर भी बॉल चेक करते हैं। ठीक है, मैं 10-15 मिनट तक कंफर्म करता हूं। अब्दुल्ला शफी कहता है बेक अब्दुल्ला मेरे साथ ये समझ जाए लो जी क्या जी एल भी खासी है पहली बार दे सीधा विकेट बहुत सीधा बैट आ लगेगा सोनी ने समझ आया 15 टिप्पा मारना मैं दूसरा टिप्पा खेलना है वो आउट हो गई। वो तो मुल्तान का नफस गया ना, मैं यो पर करे कि गने लो तीर मारस ना ओ जो पूरे कार पे आने पिचिंग इम्पैक्ट रखी यार। बोले दस लाहौर के अंदर एक मिनट अल्लाह नहीं चले दूसरी तरह अच्छा सी ना होता है निकाल के लाहौर के अंदर नहीं जाए फिर उन्हें मजा मैदान के अंदर देखो मैच कितना है। ऐसा क्यों हो गया लाहौर के अंदर रामी 3 विकेट लाएंगे भाई मत करो यार आप क्या करने अयान भाई आज ही लाहौर मैच हो गया पूरा। हम फसी को मिस कर रहे मैं वो घंटे तक शुक्र है और नहीं तेरी नाज़िल करवा है बता के एक तक चेयर रखी है देख खुशी होगी स्कोर बो बड़ा पै गया दी साहब बचाइयो मां मैं गलती कर छुड़ी कवर दे कवर सी भाई आ जाओ सी मैं तेरी नाज़िल से मैं घर वाला आ गई मैं आप नाम देना पहले ही वाइट डर गई स्कोर भी देना है ना, 2 स्पॉट बढ़ा सी तो वार्म अप कर रहे हैं अभी वो ए तो पुलिस भी बढ़ा रही है वाइट त्रे ऊपर सिर्फ माशाल्लाह जी माशाल्लाह बहुत अच्छी चीजें आ चुकी है इस टाइम। 4 मारे 5 मारे 4 है 4-5 मारे चली 3 ओवर चली फसी भाई हुन तुसी मेरा साथ देसो मैं बो ये ना है पहले तो सुना चाइनीज भी ऐसा ही कपे हो ना उधर क्या आना क्या लड़ कर क्या बीच में ये जी हमारे बर्थडे बॉय नसीब सामने आ रहा है इधर आओ मेरे पास चाचा मतलब एक मिनट लगो ना एक मिनट इसकी बात ही नहीं। हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे डियर भाईजान हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे
birthday to you. अनवर जी भी पीछे क्या याद नहीं है बस डैडी जब चेस की तरह 244 ओ रिजवान अकेडमी से पक्का चौका किधर लगी बॉल गई ये लाहौर के सपोर्टर इस वक्त बड़े सीरियस मूड में यहां पे जो बर्दाश्त से बाहर लाहौर के अंदर एक बार और नहीं ना ओ जान में जान आउट हुआ जान में जान ओए और आगे राशिद खान ओए हेलो राशिद खान बैठ पे Así pani खाना हो क्या मम डॉक्टर मना नहीं देता अरे ऐसी ऊपर ही कर ले निकलने का एक मिनट इतनी जल्दी मैं जोर ला मेरी की तरफ नहीं आवाज मेरी दी के अंदर यार कैमरा खोल के नया ये थंबनेल अरे मैच बाहर नहीं शका ये क्या हो गया सुपर ओवर एक ते चार